बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं ज़ुबैर बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए नई वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे कि 125 की चैन की आवाज़ क्यों आती है। तो काफ़ी दोस्तों ने मुझे कमेंट्स भी किए थे, फ़ोन कॉल भी किए थे कि ज़ुबैर भाई आप इस पे वीडियो बनाएं। तो आज मैं आपके लिए यही वीडियो लेके हाज़िर हुआ। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट ज़रूर किया करें। तो चलते हैं अपने टाइम ज़ाया किए बगैर अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, सबसे पहले हमने इसका चैन कवर खोल लेना। चैन कवर खोलने का तरीका देख लें। ये 4 बोल्ट हैं 10 नंबर की, ये हमने खोलनी है। तो इंशाअल्लाह जो मैं आज आपको तरीका बता रहा हूँ, ये YouTube की तारीख में पहली वीडियो होगी। ऐसा तरीका आपको कभी किसी ने नहीं बताया होगा। ये देखिए दोस्तों, हमने चैन कवर खोल लिया। तो ये देखिए दोस्तों, चैन जो लगने का या आवाज़ देने का ज़्यादा जो मसला होता है, जो बेशक आप 0 मीटर बाइक भी ले लें तो उसमें भी ये मसला होगा। बहुत सारे कस्टमर आते हैं, वो आके बोलते हैं ज़ुबैर भाई चैन का मसला नहीं हल हो रहा। तो मैं इंशाल्लाह उनको हल करके देता हूँ। जो हमारे मैकेनिक भाई हैं, जो हमारे और दोस्त हैं, उनके लिए मैंने बोला वीडियो भी बना देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, जब ये जंप लगता है तो ये चैन नीचे इसके ऊपर चिमटे के ऊपर लगती है, तो ये आवाज़ पैदा करती है। तो अच्छा, वक्ती तौर हम टायर्ड तो कर देते हैं, लेकिन टायर्ड करने में भी वो मसला जो है क्लियर नहीं होता। तो हम इसको अभी क्लियर करेंगे। तो क्लियर करने के लिए हमें एक ट्यूब चाहिए और कैंची चाहिए। मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, हमने ट्यूब ले ली, अब हम इसको काटेंगे। ट्यूब जो है काटनी हमने पूरे जाविये से है, जितना चिमटे में जगह हो। तो ज़्यादा काटेंगे तो यहाँ पे बाहर नज़र आएगी तो बुरी लगेगी। तो दोस्तों, ये बिल्कुल सिंपल सा तरीका है, कोई इतना मुश्किल नहीं है और इंशाल्लाह आपकी गाड़ी चैन दोबारा कभी भी आवाज़ नहीं करेगी। तो जिस भाई को फिर भी समझ ना आए तो नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा, ज़रूर मुझसे रब्ता कर सकता है। अगर किसी की बाइक में या मोटरसाइकिल में कोई और इशू हो, कोई मसला हो, मुझसे पूछना चाहे तो मैंने नंबर हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने नंबर दिया हुआ है। मुझसे आप बिला झिझक रब्ता ज़रूर कीजिएगा। तो ये हमने ट्यूब काट ली दोस्तों। अब हम इसकी यानी कि इधर से काटेंगे, एक तरफ तो हमने काट ली। ये दोस्तों, हमने ट्यूब काट ली। तो ये इतना बड़ा टुकड़ा हमने ट्यूब का काट लेना और अब इसको हम यहाँ से पकड़ेंगे और यहाँ से थोड़ा टक लगाएंगे ताकि जो हमारी ट्यूब है वो इसके अंदर हम बिठाएं। तो ये टक लगा के हमने इसके अंदर बिठाना है इस तरह। ये देखिए दोस्तों, ये इधर से हमारी ट्यूब बिल्कुल ओके बैठ गई है। अब हमने नीचे से टक लगाना है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको बिल्कुल वीडियो समझ आ रही होगी। तो इधर से हम लेंगे काटने के बाद अब हम इसमें लगाएंगे टक। इसको ऐसे फोल्ड करके ये हमने टक लगा दिया, इधर टक लगा लिया। अब हमने इसको इधर दिया फंसा। ये देखे दोस्तों, अब चैन नीचे नहीं लगेगी, जो मर्ज़ी कर ले, और ना ही आवाज़ देगी। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इंशाअल्लाह ये आप काम कर लेना, आपकी चैन की आवाज़ आना बंद हो जाएगी। तो मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।